ये तो एक मजेदार फैक्ट आपको बताते हैं। आपको जानकर के हैरानी होगी कि गीजा के पिरामिड में इतनी मात्रा में पत्थर लगे हुए हैं कि उनसे पृथ्वी के चारों ओर एक दीवार लगाई जा सकती है। इससे पहले ये फैक्ट पता था आपको? फैक्ट नंबर 2, यदि कोई व्यक्ति जीवन भर अपना दाढ़ी नहीं बनवाए तो उसका दाढ़ी 13 फीट तक लंबा हो सकता है। ये फैक्ट आपको पता था पहले से ही? फैक्ट नंबर 3, यह जानकर आपको हैरानी होगी कि आइसलैंड में कुत्ते पालना कानूनी अपराध माना जाता है। इससे पहले ये फैक्ट पता था? वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर सब्सक्राइब तो बनता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक बाय।